हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी लोग को मैं बनारस से फिर गया था। हर हर महादेव। तो गाइस, आज सुबह सुबह मैं उठ के अपने छत पे आया हूँ अपने डॉगी लोग से मिलने। ये वाह मेरे बच्चों, तुम लोग को कौन बांध दिया है दोबारा? पूरी रात ये बजे रहे हैं बेचारे, पूरी रात बंधे थे। और ये है जिमी, जिमी डेंजर, जिमी राइडर। ये मेरे दो पप्पी, प्यारे प्यारे पप्पी। अब इन लोगों का नामकरण करना है गाइस। और ये गाइस इतने ज़्यादा सब शैतान है, अब इन लोग को छोड़ दिया जाए तो ये सब आतंक मचा देंगे गाइस। बगीरा जगीरा, इनका नामकरण मैंने कर दिया है गाइस। बगीरा जगीरा। ओ माय गॉड, ये क्या हो गया? ओह गाइस, देख रहे हैं मेरे आँख पे ये आई थिंक मच्छर काट लिया गाइस। ये मेरा होटल बन रहा है गाइस, आप लोग का बन रहा है गाइस। अभी कंस्ट्रक्शन में है, जैसे जैसे धीरे धीरे बनेगा वैसे वैसे मैं आप लोग को दिखाता रहूँगा। ये तो गाइस मुझे कुछ ज़्यादा ही डैमेज कर दिया। अब इसका इलाज खोजते हैं गाइस। मिलते हैं अगले एपिसोड में गाइस। इट्स वेरी डेंजरस। ओह मेरे प्यारे प्यारे पप्पी। ओह ये क्या हो गया तुम लोग को? ये क्या कर लिए तुम लोग? आपस में फंस गए हो क्या? कैसे फंस गए भाई तुम लोग? तुम लोग बहुत बदमाश हो। चलो अभी कुछ देर बाद तुम लोग को छोड़ूंगा मैं। ओके गाइस, थैंक यू सो मच।